A very good morning to all students. Today we will discuss about family Amaranthaceae. The name Amaranthaceae was given by M. Adenson, and the type of this family is amaranth, and that is why it is also known as amaranth or pigweed family. And the characteristic of this family that the plants in this family are basically wild and prefer to grow during the rainy season. So in rainy season, that is during these day, you can see the plants of this family here and there in wild. So very characteristic family. There is no cultivated or agriculture land is required for this particular family. So the distribution of family is 72 genera, which have around 1020 species worldwide. The family is cosmopolitan, that is you can collect plants from plant in this of this family from anywhere in the world, but mainly the plants prefer to grow in tropical regions. That is why they prefer to grow in rains, and centered in Africa and America. The center of origin is a very interesting thing, and most of the plant have their specific center of origin. A scientist, a Russian scientist Vavilov, who was the first who gave the concept of center of origin. According to him, this particular family was originated in Africa, or by some scientist, the origin place is America. So there is some dispute among the scientists, but in India we can collect many plants of this family. So we will move to the other slide. Taxonomic placement. As we know, we have studied Bentham and Hooker, we have studied Takhtajan, and we also know about APG and AP Webb. So you can see here, Bentham Hooker restricted this family up to the series or superorder Curvembri. Conquest first time gave an order caryophylales to this family, and Takhtajan repeat that, Delgreen also repeat that, and Thorne also repeat that. Finally, APG and AP Webb, the caryophylales is the particular order of this family. So this family is very close to other families of caryophylales order. You have studied two or three families of the order caryophylales. Salient feature, the plants are herb or small shrubs. तो यहाँ आप कह सकते हैं कि यहाँ पर कोई पेड़ नहीं मिलता है Amaranthaceae में. All plants are basically usually herb or sometime they grow as small shrubs. The root system is tap root system. Stipules are absent. Flower is small, often greenish, subtended by scarish or papery bract. This is very interesting feature of this family, because in this family, all the flowers, all the inflorescence very significant, but the flowers of that inflorescence are very small, and they don't have any vibrant color. Basically, they are greenish in color, and they have scarish or papery, some type of dry membrane-like structure that are known as bract. Perianth is there, which is also papery. So there is no corolla and calyx. They have tepals, and tepals constitute the perianth. Stamen opposite to perianth lobes, slightly connate at base. तो यहाँ पर connate का आपको मतलब पता है. Connate का मतलब है नीचे से जुड़े हुए होते हैं, जिसकी वजह से एक cup-like structure बन जाता है. Staminodes present. Carpels 2 to 3, ovary superior. Fruit basically a capsule or अट्रिकल और नटलेट, विच इज इनक्लोज इन परसिस्टेंट पेरियंट. दिस इज इम्पॉर्टेंट, द पेरियंट इज परसिस्टेंट. एम्ब्रियो इज कर्व्ड. तो दीज आर द सेलिएंट फीचर ऑफ दिस फैमिली. तो यहाँ देख लिया है कि प्लांट ज़्यादातर हमारे जो हैं वो छोटे छोटे, जैसे कि हर्बेशियस प्लांट होते हैं वो हैं, या थोड़े बहुत झाड़ी नुमा बना लेते हैं. और बरसात में आप देखते हैं, अगर पिछली बरसात आप वनस्थली में रहे होंगे तो डिपार्टमेंट के आसपास भी आपने देखा होगा कि बहुत से अचानक से प्लांट ग्रो कर जाते हैं, और
उनमें अभी मैं जब इसमें फिगर्स दिखाऊंगा तो आप बड़ी आसानी से उसको आइडेंटिफाई कर लेंगे। अगर ज़रा आपके जहन में ज़रा भी ये होगा कि ये प्लांट हमने देखा हुआ है तो बिल्कुल आप पहचान जाएंगे। नाम नहीं पता होगा वो अलग बात है, लेकिन प्लांट ना देखा हो ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि जितनी भी बार बरसात होती है और उसके सीड्स वहाँ पर रहते हैं और जैसे इनको पानी मिलता है तो ये प्लांट को ग्रो कर देते हैं। क्लासिफिकेशन आप देख सकते हैं, तो ये तो सभी को पता है, किंगडम प्लांटी, सब किंगडम ट्रेकियो, बायोंटा, सुपर डिवीजन स्पर्मेटोफाइटा, मैग्नीलियोफाइटा, मैग्नीलियोप्सिडा क्लास हो गया, सब क्लास कैरियोफाइलिडी हो गया, ऑर्डर कैरियोफाइलल्स हो गया। ये इंपॉर्टेंट है, ये दिमाग में रखना है कि कैरियोफाइलल्स का ये मेंबर है। फैमिली एमरेंथेसी, कॉमन नेम एमरेंथ फैमिली। अब बात होगी मेजर जनरा जो इसमें आते हैं, तो एक तो ये गॉम्पेरिना है, ये भी वाइल्ड में ग्रो करता है। हम जब देखते हैं तो ज़्यादातर हमें वाइट कलर का मिलता है, तो ये जो आप इन्फ्लोरेसेंस देख रहे हैं वाइटिश हमें मिलने लगता है, और ये बड़ी आसानी से आपको घास के बीच में मिल जाते हैं। अल्टरनेथेरा है, इसकी ये पत्तियाँ बहुत सिग्निफिकेंट होती हैं, ऊपर की तरफ फोल्डिंग होती है और इनमें जो है वेरियसली कलर्ड होते हैं, और इनका कलर भी थोड़ा इसी तरह का होता है कि रेडिश या पिंकिश या फिर हम कह रहे हैं वायलेट टाइप का होता है। 100 इसमें स्पीशीज़ मिलती हैं दुनिया भर में, और गैम्फेरिना में 120 स्पीशीज़ मिलती हैं, तो सबसे बड़ा जो इसमें जीनस है वो गॉम्फेरिना है। एरिसिन, ये भी आप पत्तियां देख सकते हैं, बहुत से लोग इसको ऑर्नामेंटल के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। आप कई जगह पार्क वगैरह में आप घूमने जाएंगे तो वहाँ पर इस तरह के प्लांट्स आपको ग्रो करते मिल जाएंगे। अब इन प्लांट्स में फ़ायदा ये होता है कि इनको बहुत कम ज़रूरत पड़ती है इनको देखभाल के लिए, तो देखभाल अगर कम चाहिए और प्लांट अच्छे ग्रो कर रहे हैं तो हमारे लिए वो बेस्ट है कि वो उसको ग्रो करें। एमरेंथस, ये इंपॉर्टेंट प्लांट है इकोनॉमिकली, और इसको जो है वो लोग साग की तरह भी खाते हैं। आपने सुना होगा चौलाई, बरसात के दिनों में चौलाई मिल जाती है और चौलाई लोग बहुत चाव से खाते भी हैं, तो वो यही एमरेंथ होती है। एमरेंथ के इसके 60 स्पीशीज़ हैं, उसमें अलग अलग सभी के यूजेज़ हैं, कुछ को रामदाना बोलते हैं, कुछ को चौलाई बोलते हैं। तो ये बहुत एडिबल टाइप का एक प्लांट है, और कई जगह ट्राइबल्स एरिया में ये बहुत ही मतलब बहुत शौक से लोग खाते हैं, तो इम्पोर्टेंट प्लांट है। और इसको ही आप देख सकते हैं कि इस तरह के प्लांट आपने अपने आसपास में, थोड़ा सा बाहर अगर निकलते हैं और निकलना अलाउ है तो आप थोड़ा घूमेंगे और देखेंगे कि जहाँ पर भी थोड़ी कच्ची ज़मीन है तो उस तरह के प्लांट्स आपको मिल जाते हैं। वनस्थली में तो ये डिपार्टमेंट के चारों तरफ इस वक्त एकदम पूरे ब्लूम में होते हैं, तो ये प्लांट्स बहुत ही आसानी से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं, क्योंकि इसका ये जो इन्फ्लोरेसेंस है ये बहुत करेक्टरिस्टिक होता है। पत्ते इसके बड़े बड़े होते हैं और फ्लावर इसके बहुत छोटे होते हैं। ये एकरांथस है, इसको लटजीरा कहते हैं, ये भी प्लांट आपका देखा हुआ होगा, भले आपको नाम ना पता हो आज मालूम चल गया, लेकिन ये प्लांट ना देखा हो ऐसा हो नहीं सकता। वाइल्ड ग्रोइंग प्लांट होता है एकरांथस, एकरांथस एस्पेरा, इसकी एक ही स्पीशीज़ जो है वो बहुत कॉमन है, हालांकि इसके 15 स्पीशीज़ वर्ल्ड वाइड मिलती हैं। और ये है सिलोशिया, जिसको कि मुर्गे की जो कलगी होती है उस तरह के ये इनके इन्फ्लोरेसेंस बनते हैं, तो ये इसको कॉक्स कॉम भी बोलते हैं, और ये बड़ा करेक्टरिस्टिक इन्फ्लोरेसेंस होता है, इसको सिलोशिया है। ये ऑर्नामेंटल प्लांट है, इसमें बहुत कलर बना लिए गए हैं हाइब्रिड बना बना के, और बड़ा ज़बरदस्त कलरफुल प्लांट ये मिलने लगा है सिलोशिया। इसकी 55 स्पीशीज नेचुरल हैं और बहुत से इसके वेरिएंट हैं। डिस्क्रिप्शन, तो जैसा शुरू में हमने देखा था कि हर्ब और स्मॉल श्रब्स होते हैं, कभी कभी क्लाइंबिंग भी आपको मिल सकते हैं, ऑफन विथ स्वेलन नोट्स, और जो इसकी नोट्स हैं वो स्वेलन होती हैं। नोट्स का मतलब ये स्टेम जा रहा है और ये नोट बन रही है, तो ये इस तरह से स्वेल कर जाएगी, तो इसको ही कहते हैं स्वेलन नोट। नोट्स यूनी लैकुनर, इसमें जो लैक्यूना है जो एक जगह है वो एक ही होती है, क्योंकि मतलब क्या है कि एक जगह से एक ही लीफ निकलती है, ओनली अ सिंगल लीफ गैप ऑन द लीफ। तो इस तरह से अगर एक ही लीफ गैप हो किसी भी नोट के ऊपर तो उसको कहते हैं यूनी लैकुनर। लीफ गैप का मतलब कि यहाँ से ये पत्ती कभी निकली होगी और जब ये पत्ती गिर जाती है, पत्ती गिर जाएगी तो आपको यहाँ पर एक गैप सा मिल जाता है, उसको कहते हैं लीव गैप। वेस्कुलर बंडल्स इन कंसेंट्रिक रिंग, इंक्लूडेड फ्लोएम यूजुअली प्रेजेंट, फ्लोएम बीच बीच में इसमें डिस्पर्स रहता है, उसको कहते हैं इंक्लूडेड फ्लोएम।
सीव टू प्लास्टिड P3A टाइप, ये एक प्लास्टिड का टाइप है। इसमें अभी टैक्सोनॉमी में डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, जब आप कभी फोटोसिंथेसिस पढ़ेंगे तब आप इसको जानेंगे। बहरहाल इस फैमिली में जो सीव ट्यूब है वो उसके जो प्लास्टिड्स हैं वो P3A टाइप के होते हैं, और ये कंटेन करते हैं बिटालिन्स और इनमें एंथोसाइनिन्स नहीं होता। तो यूजुअली प्लांट्स में एंथोसाइनिन मिलता है लेकिन यहाँ नहीं होता, और ये कंटेन करते हैं बिटालिन्स। स्टेम एरियल हर्बेशियस, वुडी भी हो सकता है कभी कभी, बहुत पुराना प्लांट हो तो वुडी हो जाएगा। इरेक्ट और स्ट्रैगलिंग, स्ट्रैगलिंग का मतलब थोड़ा बहुत इधर उधर झुका हुआ उलझा हुआ सा लगता है। सिलेंड्रिकल होता है, एंगुलर हो सकता है, ब्रांच होता है सॉलिड हेरी ग्रीन, स्ट्राइप ग्रीन। ये देख लीजिए इसमें, ये इसमें स्ट्राइप पड़ी हुई हैं, पूरा ग्रीन है। इसमें हेयर्स भी आपको छोटे छोटे नज़र आ रहे हैं, और यहाँ पर आप देखिए ये थोड़ा सा जब पुराना हो जाता है तो ये ग्रीननेस जो है थोड़ा सा ब्राउनिश हो जाती है, अलग ही रहता है हर्बेशिया से। इसमें वुड का फॉर्मेशन यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं होगा, थोड़ा सा भी आप इसको स्क्रैच करेंगे तो आपको अंदर ग्रीन टिश्यू दिखने लगेंगे। तो ये बात हुई इसकी स्टेम की। तो स्टेम भी आप आराम से इसको देख सकते हैं, प्लांट वाइल्ड में मिलता है, देखिए उसको एक बार ऑब्जर्व कर लेंगे तो याद हो जाएगा। लीव्स, लीव्स अल्टरनेट और अपोजिट दोनों ही कंडीशन मिल जाती हैं। हर्बेशियस तो है ही, ग्रीन होती हैं, समटाइम्स एग्रीगेटेड एट बेस बेस सॉरी टाइलोटस में। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो है वो एग्रीगेट कर जाती है बेस पर। तो यहाँ पर एक ये निकल ली, एक इस तरफ निकल ली, इस तरफ निकल ली, ये एग्रीगेशन हो जाता है बेस पर। तो ये प्लांट है टाइलोटस। पीटियोल टू ससाइल, पीटियोलेट भी हो सकता है, ससाइल भी हो सकती है, दोनों कंडीशन होती हैं, दोनों ही आपको पता है कि क्या कंडीशन है। सिंपल होती हैं जैसा कि हमें दिख रही है, इंटायर होती हैं, इंटायर भी हम नज़र आ रही है, इसको भी देख लें या इसको भी देख लें, दोनों सिंपल इंटायर हैं। स्टिप्यूल एबसेंट होता है, कोई भी स्टिप्यूल नहीं पाया जाता। तो लीफ अगर ये निकल रही है, स्टॉक हो सकता है, नहीं भी हो सकता, लेकिन जहाँ से ये निकल रही है वहाँ पर कोई स्टिप्यूल जैसी रचना नहीं होगी। इनफ्लोरेसेंस साइमोज भी मिलता है, स्पाइक भी मिलता है, पैनिकल भी हो सकता है। तो ये जैसे आप देख रहे हैं इसमें अगर हम एक हिस्सा देखें तो ये कंडीशन साइमोज जैसी होती है, लेकिन ये क्या है कि नीचे से ऊपर तक बनता चला जाता है, इसलिए इसको स्पाइक या पैनिकल कहते हैं। कॉन्स्पिकुअस होता है, बहुत ज़बरदस्त रोबस्ट होता है, दूर से ही नज़र आ जाता है प्लांट में। और ब्रैक्ट इसमें परसिस्टेंट होते हैं, और ब्रैक्टियोल भी इसमें पाए जाते हैं। तो है तो फ्लावर छोटा सा, लेकिन ब्रैक्ट भी मिल रहा है, ब्रैक्टियोल भी मिल रहा है, और जो इसमें जो ब्रैक्ट हैं वो परसिस्टेंट हैं। तो ये सब इसकी स्पेशल चीज़ें हो गई। तो है तो छोटा लेकिन सब चीज़ें अपने साथ रखता है, कहीं किसी को जाने नहीं देता। फ्लावर्स छोटे होते हैं, ग्रीनिश होते हैं, जैसा आप यहाँ फिगर में देख रहे हैं, आपको बहुत हल्का सा एकदम मार्जिन पे कलर हल्का हल्का आता है, बाकी सब आपको ये सब ग्रीन दिख रहा है। और ये सिर्फ मार्जिन है जिनमें हल्का सा कलरेशन आता है, ये भी ज़रूरी नहीं कि आए, कभी कभी नहीं भी आता है। बाईसेक्सुअल होते हैं यूजुअली, और रेयरली यूनिसेक्सुअल होंगे। एक्टिनोमॉर्फिक होते हैं, हाइपोगाइनस होते हैं, और साइक्लिक होते हैं। तो अगर आप इसको देखेंगे तो ये इसको ऑब्जर्व कर रहे हैं तो आप देख रहे हैं कि ये सब साइक्लिक टाइप के ही मिलेंगे। साइक्लिक का मतलब कि जिस तरह साइक्लिक लीफ का ओरिएंटेशन होता है, वैसे फ्लावर का भी एक साइक्लिक ओरिएंटेशन हमें यहाँ पर मिल जाता है। पेरियंथ, अब यहाँ क्योंकि कैलेक्स कोरोला नहीं होते, यहाँ जो कवरिंग होती है मेल फीमेल पार्ट की वो पेरियंथ कहलाती है। तो देखते हैं क्या क्या है पेरियंथ। पेरियंथ क्या है, रिप्रेजेंटेड बाई सेपल पेटल्स एबसेंट। तो यहाँ पर क्या है, सेपल और पेटल्स नहीं होते। विद 3 to 5 फ्री और यूनाइटेड टेपल्स। अब जब भी ये सेपल और पेटल्स नहीं होंगे तो ये जो पाई जाती है चीज़ वो क्या होती है, टेपल्स होती है। अब ये टेपल्स फ्री भी हो सकते हैं, यूनाइटेड भी हो सकते हैं, नंबर इसका 3 से लेके 5 तक होता है, और यही जो है वो परसिस्टेंट होते हैं। तो फ्रूट बन भी जाता है तब भी ये गिरते नहीं है। समटाइम्स एक्रीसेंट, जैसा कि आपने पीछे प्लांट देखा था टाइलोटस में, उसमें एक्रिसेंट टाइप का पाया जाता है। एक्रिसेंट का मतलब है कि उसमें आप जब फ्रूट बन जाता है तो उसमें पूरा परसिस्टेंट ना हो कि उसका थोड़ा बहुत पार्ट टूटा हुआ लगा रहता है। और यूजुअली कंडीशन क्या होती है, ड्राई होती है, स्कैरियश होती है। तो अगर आप इसको कस के हाथ में जो है वो रगड़ देंगे तो आपको खरोच सी लगती हुई दिखेगी, क्योंकि ये काफ़ी स्कैरियस टाइप के होते हैं। तो यहाँ आप देख रहे हैं ये इसमें जो पार्ट है, ये फीमेल पार्ट का जो स्टिग्मा वाला पार्ट है वो दिख रहा है, और बाकी ये कवरिंग दिख रही है आपको
जो कि टेपल्स हैं, और ये पूरा एक यहाँ से सारे नीचे जुड़े हुए हैं, ऊपर से खुले हुए हैं, और इसी को हम क्या बोलेंगे, पेरियंथ, जो कि ये लिखा हुआ है। एंड्रोशियम, यूजुअल कंडीशन 5 स्टेमेंस होते हैं, रेयरली 3 होते हैं, और 6 से 10 भी हो सकते हैं। अपोजिट द टू द टेपल, जो टेपल होते हैं उनके अपोजिट होते हैं, जैसे आप यहाँ देख रहे हैं कि ये टेपल बना हुआ है और बिल्कुल इसके अपोजिट में ये मेल पार्ट लगा है। फिलामेंट स्लाइटली कोनेट एट बेस, ओपन एट नेट टू टेपल। फिलामेंट जो होते हैं वो जुड़े हुए होते हैं, तो नीचे आप देखेंगे तो ये पोर्शन जो है सभी का ये जुड़ा हुआ है टेपल से, तो ऊपर से तो फ्री है लेकिन नीचे से ये जुड़े होते हैं। एंथर्स इनफ्लेक्स्ड होते हैं, अंदर की तरफ घूमे हुए हैं, जैसे आप ये देख रहे हैं कि इसका जो ओरिएंटेशन है वो यूं घूम रहा है, इसको कहेंगे इनफ्लेक्स्ड। बाईथिकस होते हैं, बाईथिकस को डाईथिकस भी कहते हैं, और मोनोथिकस भी हो सकते हैं। गॉम्फेरिना में, ग्रोम्फेरिना का जो शुरू में एक आपने फिगर देखा था उसमें मोनोथिकस पाए जाते हैं। डहीसेंस लॉन्गिट्यूडनल होता है, पोलन ग्रेन्स मल्टी पोरेट होते हैं, और स्पाइनुलोस होते हैं, उसमें थोड़े थोड़े स्पाइन्स टाइप के स्ट्रक्चर बने होते हैं, उसको कहते हैं स्पाइनुलोस। स्टैमिनोड्स ऑफन प्रेजेंट होते हैं, अब इसमें जो स्टेमेंस होते हैं उनकी संख्या 10 तक जाती है, लेकिन उसमें से एक्टिव जो है वो कुछ ही रहते हैं, बाकी इनएक्टिव हो जाते हैं, उनको कहते हैं स्टैमिनोड्स, और ये यूजुअली 1 से 3 तक हो सकते हैं फ्लावर के कंपोजिशन के मुताबिक। तो ये आप देख सकते हैं, ये टेपल्स में सब में हेयर्स भी दिख रहे हैं, और ये टेपल दिख रहे हैं, यहाँ पर जो कंडीशन है वो टेट्रामेरस फ्लावर की दिखाई गई है। गाइनोशियम, गाइनोशियम 2 to 3 यूनाइटेड कार्पल्स इसमें पाए जाते हैं। ओवरी सुपीरियर होती है, यूनिलोकुलर होती है, ओव्यूल यूजुअली 1 विद बेसल प्लेसेंटेशन, रेयरली मैनी। सिलोशिया में जो है वो कई होते हैं, स्टाइल 1 to 3 हो सकता है। तो जैसे पिछले फिगर में देखा था, वहाँ पे हमें 3 ऊपर दिख रहे थे इस तरह से, और यूजुअल कंडीशन में आप देख रहे हैं कि एक स्टाइल ये बनी हुई है, ये इसका स्टिग्मा हो गया। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये गाइनोशियम वाला पार्ट है, और ये इसके 2 हिस्से बन जाते हैं कि 2 to 3। अब ये 2 हैं यहाँ पर, यूनाइटेड होते हैं तो यूनाइटेड हो गए। तो इस तरह से ये कंडीशन इसमें गाइनोशियम की होती है। तो ये गाइनोशियम की बात हो गई, तो यहाँ पर हमें जो ध्यान रखने की चीज़ें हैं कि स्टाइल का नंबर 1 to 3 हो सकता है, तो स्टाइल का नंबर याद रखिए, अगर इसमें एक मोनोकार्पलरी होगी तो 1 होगा, बाई होगी तो 2 होगा, और ट्राई होगी तो 3 होगा। और प्लेसेंटेशन बेसल होता है, तो ये हमने अभी तक ज़्यादा नहीं पढ़ा था, अभी तक हम दूसरे पढ़ रहे थे, मार्जिनल पढ़ लिया था हमने, एक्साइल पढ़ लिया था। तो यहाँ पर बेसल होता है, और बेसल क्यों है आप देख सकते हैं कि जो भी चीज़ें हैं वो यहाँ बेस पर ही मिल रही हैं, इसलिए बेसल प्लेसेंटेशन होगा। और रेयरली जो ओव्यूल है वो मैनी होते हैं, लेकिन एक ही केस है सिलोशिया। तो ये छोटी छोटी बातें हैं जो इसमें याद रखनी है। फ्रूट और सीड की बात करी जाए तो फ्रूट इज सरकम सेसाइल कैप्सूल नट अट्रिकल। अब ये कंडीशन आप देख लीजिए, ये जो तीनों नाम है ये तब लिए जाते हैं कि जब जो इसमें मेम्ब्रेनस, ये आपको मेम्ब्रेनस ये जो येलो येलो कलर का दिख रहा है, ये पहले ग्रीन होगा, बाद में ये सूख जाता है, लेकिन परसिस्टेंट होता है, और ये हमेशा जो फ्रूट है उसके साथ चिपका रहता है और इसको कवर किए रहता है। तो इस वजह से अगर ये इस कंडीशन हमें किसी फ्रूट में मिलती है तो उसको ये कहते हैं सरकम सेसाइल कैप्सूल नट और अट्रिकल। तो सरकम क्या है कि चारों तरफ से घेरा हुआ है, किसको, कैप्सूल को, या फिर वो नट हो सकता है, या फिर इसी को हम एक नया नाम देते हैं अट्रिकल। कंडीशन क्या है, व्हेन इनक्लोज्ड इन मेम्ब्रेनस पेरियन, जैसा कि यहाँ पर आप देख रहे हैं। तो ये पूरा आप यहाँ तो आप देख रहे हैं कि रप्चर कर गया, यहाँ पूरा कवर आप देख रहे हैं, ऐसे यहाँ पर भी कवर देख रहे हैं। सीड लेंस शेप, सीड जैसे लेंस की तरह होते हैं, जैसे ये देखिए आंखों का जो लेंस होता है उसकी तरह ये लेंस शेप्ड होते हैं, कर्व्ड होते हैं, और इस एम्ब्रियो इसमें स्पायरल होता है, एंडोस्पर्म एब्सेंट होता है, इसीलिए ये आपको थोड़े छोटे दिखते हैं, और पेरिस्पर्म प्रेजेंट होता है। पेरिस्पर्म का मतलब जो बाहर का हिस्सा है उस पर एक कवरिंग मिल जाती है, तो एक आउटर मोस्ट कवरिंग है उसको हम कहते हैं पेरिस्पर्म, ये प्रेजेंट होता है, एंडोस्पर्म एब्सेंट होता है। फाइलोजेनी, फैमिली इज क्लोजली रिलेटेड टू चिनोपोडियसी, एक फैमिली है चिनोपोडियसी जिसमें चिनोपोडियम आता है, जिसको हम बथुआ के नाम से जानते हैं। एक तो चौलाई हम खाते हैं सब्जी के तौर पर, साग के तौर पर, एक हम खाते हैं बथुआ, बथुआ आता है चिनोपोडियसी में,
और चिनोपोडियम अल्बम उसका नाम है, और यहाँ पर चौलाई जो है वो एमरेंथस होती है, एमरेंथस। तो ये बहुत क्लोज है उसके, बहुत सी चीज़ें उसकी मिलती जुलती चीज़ें हैं बिल्कुल, और जो बहुत से साइंटिस्ट हैं टेक्सोनॉमिस्ट, उन्होंने भी इसको देखा हुआ है, ऑब्जर्व किया हुआ है, और उनका भी यही मानना है कि दोनों में बहुत क्लोजनेस है। लेकिन अब जो फ़र्क आता है, क्यों अलग कर दिए गए, कि वहाँ पर स्कैरियस ब्रैक्ट और मेम्ब्रेनस पेरियंथ कोनेट स्टेमिन प्रेजेंस ऑफ स्टेमिनोड, ये अमरेंथेसी में मिलता था और इसमें नहीं मिलता था चिनोपोडियेसी में, इसलिए अलग अलग कराया गया। हालांकि जो एपीजी क्लासिफिकेशन कहता है वो ये बोलता है कि चिनोपोडियेसी को आप अमरेंथेसी में रखिए, क्योंकि ये जो करेक्टर ये ऐसे नहीं है कि इनके आधार पर आप एक नई फैमिली बना दें, इसलिए पुराने टेक्सोनॉमी में आपको दोनों अलग मिलेंगे, लेकिन जब एपीजी सिस्टम आप पढ़ेंगे तो वहाँ पर चिनोपोडियेसी मर्ज हो गई है एमरेंथेसी के अंदर। हचिंसन काफ़ी पुराना काम, 1926 और 1973 में दो बार इन्होंने इसको देखा और यही कहा था कि कैरियोफाइलेशियस एंसेस्टर हैं दोनों के ही, तो ये भी एक वो बात है कि दोनों को साथ ही रखना चाहिए, और वैसे भी साथ ही पढ़ते हैं, जब भी कोई किताब आप देखेंगे तो आगे पीछे ये फैमिलीज होती हैं। द फैमिली इन द ब्रॉडर सेंस इंक्लूडिंग चिनोपोडियसी इज मोनोफाइलेटिक एज सपोर्टेड बाई मॉर्फोलॉजी, मॉर्फोलॉजी के आधार पर मोनोफाइलेटिक है, एक ही जैसा, एक ही जगह से ओरिजिन हुआ है। क्लोरोप्लास्ट डीएनए भी स्टडी कर लिया गया, आरबीसीएल जो रोबिस्को का सीक्वेंस होती है वो भी स्टडी करी है और सिमिलैरिटी मिली है, तो ये बहुत जायज़ चीज़ है कि चिनोपोडियेसी और एमरेंथेसी एक साथ ही रखी जाएँ, तो एमरेंथेसी के अंदर चिनोपोडियेसी को समाहित कर दिया गया। इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस, द फैमिली इंक्लूड सेवरल ऑर्नामेंटल्स, जो आपने शुरू में फिगर देखे थे, तो सिलोशिया जिसको कॉक्स कॉम बोलते हैं, जो कलगी होती है मुर्गे की उसको कहते हैं कॉक्स कॉम, एमरेंथस बिलिटम ये चौलाई होती है जिसके बारे में हम बात कर रहे थे, तो और इसी के नाम पर फैमिली का नाम है एमरेंथेसी, गोम्फेरेना जिसको ग्लोब एमरेंथ कहते हैं, गोल गोल ऊपर मिलता है इसलिए इसको ग्लोब एमरेंथ कहते हैं, एंड एरिसिन ये ब्लड लीफ होती है, इनकी पत्तियाँ बहुत रेडिश होती हैं इसलिए इनको ब्लड लीफ कहते हैं, तो ये भी ऑर्नामेंटल की तरह इस्तेमाल होते हैं सभी प्लांट। स्पीशीज ऑफ अल्टरनेथेरा और टिलेनथेरा आर ग्रोन एज एच प्लांट एंड हैव ऑर्नामेंटल लीव्स, अब जैसे किनारे की तरफ जो बाग बगीचे होते हैं उसमें कॉर्नर्स में लगाने के लिए जो उनकी एजेस होती हैं वहाँ लगाने के लिए ये प्लांट ऑर्नामेंटल प्लांट की तरह ग्रो कराए जाते हैं, आसानी से ग्रो हो जाते हैं तो ज़्यादा मुश्किल नहीं होती, आसानी से ग्रो हो रहे हैं तो आपको कोई ज़्यादा फिक्र नहीं करनी है, देखभाल नहीं करनी है। सीड्स एंड लीव्स ऑफ सेवरल स्पीशीज ऑफ एमरेंथस कॉर्डेटस आर रोस्टेड एंड ईटन, अब इसके सीड्स हैं एमरेंथस कॉर्डेटस के, ये रोस्ट करे जाते हैं, खाए जाते हैं और इनको कहते हैं रामदाना, और लोग इसको बहुत शौक से खाते हैं, ट्राइबल्स के लिए तो बहुत ही अच्छा ही है और उसको मानते हैं। वहीं जो लीव्स हैं अल्टरनेथेरा की, वो अल्टरनेथेरा सेसेलिस स्पीशीज़ है, अल्टरनेथेरा सेसेलिस स्पीशीज़ ये भी एडेबल होती हैं, इनको भी खाया जाता है, तो वो ग्रीन कलर की होती हैं, उनमें दूसरे कलर नहीं आते और इनको आप साग की तरह लोग खाते रहते हैं। सिलोशिया क्रिस्टेटा जिसको कॉक्स कॉम बोलते हैं, और गोम्फेरेना ग्लोबोसा ग्लोब एमरंथ, ये जो है वो गार्डन में कल्टिवेट किए जाते हैं जानबूझ के, ताकि इनको जानवर उतना नहीं पसंद करते हैं, हालांकि जो पिग है वो इनको खाता है इसलिए इसको पिग वीट भी कहते हैं, लेकिन बाकी जानवर इसको जल्दी खाना पसंद नहीं करते, तो ये वहाँ पर अच्छी तरह से ग्रो हो जाते हैं। इनफ्लोरेसेंस पेस्ट ऑफ एकरांथस एस्परा, एकरांथस एस्परा जिसको लट जीरा बोलते हैं या चिरचिटा बोलते हैं, फिगर आपने देखा था, वो एक अच्छा प्लांट होता है, जब कभी स्नेक या बिच्छू का डंश लग जाए किसी के, डंक बिच्छू और स्नेक डस लें, तो वहाँ पर उसको एंटीडोट की तरह उसका पेस्ट, इनफ्लोरेसेंस का पेस्ट इस्तेमाल किया जाता है, तो वो जहर को असर को ख़त्म करता है, कम करता है। द फ्लावर्स एंड सीड्स ऑफ डाइगेरा म्यूरिकेटा, ये यूरिनरी डिस्चार्जेस जो होने लगते हैं अननेसेसरी, मतलब किडनी की जो प्रॉब्लम होती है या फिर जो टिश्यूज़ होते हैं उनमें एक तरह से हम ये कहें कि कंट्रोल हमारा न्यूरॉन का खो जाता है, उस केस में वो दी जाती है। लीव्स ऑफ बोसिया अमेरेन्स्टियाना ब्लैक डाइस से बनाई जाती है। फ्रूट जूस डेरिजिनिया ये रेड इंक का सब्स्टिट्यूट की तरह इस्तेमाल किया जाता है। अदर प्लांट्स, क्योंकि इसमें बिटालेंस मिलते थे, एंथोसाइनिन नहीं मिलते हैं, तो बिटालेंस जो होते हैं वो डाई की तरह बड़े अच्छे होते हैं, एंथोसाइनिन का कलर तो उड़ जाता है लेकिन बिटालेंस बहुत मजबूत कलर देते हैं, इस वजह से इन दोनों प्लांट्स में डाई की तरह इस्तेमाल करते हैं, एक ब्लैक और एक रेड।
Other plants including Echinidia, Amaranthus species, Gomphirina, Erycina, treated as troublesome weedsome. और इसके अलावा जो बहुत सी स्पीशीज हैं, जैसे आपने देखा था किसी की 120 है, किसी की 100 है, किसी की 60 है, तो उसमें कुछ तो काम किए लेकिन बाकी सब जो है वो एक बहुत मुश्किल पैदा करने वाली वीड्स होती हैं और कल्टीवेटेड लैंड को ख़राब कर देती हैं, क्योंकि उसका न्यूट्रिशन लेवल होती हैं और जो वहाँ पे प्लांट हम कल्टीवेट कर रहे हैं उनका न्यूट्रिशन कम हो जाता है, तो एक एग्रीकल्चर पे परेशानी होती है, इसलिए इसको वहाँ से हटा दिया जाता है। प्रिमिटिव करेक्टर इन किस फैमिली के देखें तो प्रिमिटिव में तो यही है कि प्लांट्स अंडर श्रब्स और श्रब्स होते हैं, लीफ सिंपल और अल्टरनेट है, फ्लावर्स एक्टिनोमॉर्फिक है, हाइपोगाइनस है, हर्माप्रोडाइट है, एंथर डाइथिकस हैं, सीड्स एंडोस्पर्मिक। ये सारे करेक्टर हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि ये करेक्टर होते हैं, तो उनको हम प्रिमिटिव करेक्टर मानते हैं। एडवांस करेक्टर की बात करें तो हर्ब इसमें मिलते हैं, तो एडवांस करेक्टर हो गया। लीव्स एक्स स्टिपुलेट, स्टिपुल का ना पाया जाना एडवांस करेक्टर है, अपोजिट ओरिएंटेशन एडवांस करेक्टर है, फ्लावर्स स्मॉल होते हैं, इनकॉन्स्पिकुअस होते हैं, यूनिसेक्सुअल एडवांस करेक्टर है, पेरियंट गैमोफिलस होता है, तो ये भी एडवांस करेक्टर हो गया। जितनी कम चीज़ें होती जाएंगी उतना एडवांसमेंट होता जाएगा। नंबर ऑफ स्टेमेन रिड्यूस टू 2 to 3, 2 से 3 एडवांस करेक्टर है, नंबर कम हो गया। गाइनोशियम बायकार्पलरी एंड सिनकार्पस एडवांस करेक्टर है, बेसल प्लेसेंटेशन ना मार्जिनल है ना एक्साइल है, तो बेसल जो है वो एडवांस माना जाता है। वन ओव्यूल इन अ कार्पल, एक कार्पल में एक ही ओव्यूल है, तो ये भी एडवांस करेक्टर है, कोई कंपटीशन नहीं है वहाँ पर। ओव्यूल कंपाइलोट्रोपस होता है, ये भी एडवांस करेक्टर है। एनिमोफिलस पॉलिनेशन है, हवा से ही हो जा रहा है, जानवरों की ज़रूरत नहीं कीड़े मकोड़ों की, तो ये भी एडवांस करेक्टर है कि अगर वो कीड़े मकोड़े ना भी हों तो इनका पॉलिनेशन में बाधा नहीं आएगी, तो उन्होंने अपने आप को अच्छा अडेप्ट कर लिया उस सिस्टम में जहाँ पर अचानक अगर कोई इंसेक्ट ना हो तो ऐसा ना हो जाए कि प्लांट की पॉपुलेशन ख़त्म हो जाए। अब एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि ये फैमिली दो सब फैमिली में डिवाइड कर दी गई है, और जो सब फैमिलीज हैं इन इसको डिवाइड करने वाले थे शिन्स। सब फैमिली पहली वाली जो है एमरेंट थॉइडी है, और यहाँ पे जो करेक्टर लिए गए हैं वो स्टेमेन 4 लॉक्यूल्ड और एंथर डाइथिकस हैं, ओवरी 1 to 2 ओव्यूल्ड है। इसमें दो ट्राइब ली गई हैं, सिलोशी जिसमें सिलोशिया आ जाता है, और एमरेंथी जिसमें एमरेंथस आ जाता है और एकायरेंथस आ जाता है। सब फैमिली 2 है वो गॉम्फिरिनोइडी है, और यहाँ पर जो करेक्टर लिए गए स्टेमेन 2 लॉक्यूल्ड हैं, एंथस मोनोथिकस हैं, ओवरी ओव्यूल्ड है, और यहाँ पर ट्राइब है ब्रैलुनिनी और गॉम्फिरिनी जिसमें ब्रैलुनिया और गॉम्फिराइना आता है। तो इस तरह से दो सब फैमिलीज को याद रखना है, और उनके अंदर जो ट्राइब हैं तो हर सब फैमिली में दो दो ट्राइब हैं, तो 4 सब ट्राइब्स हो गई और 2 सब फैमिली हो गई। अब बात करेंगे इनके वाइल्ड प्लांट्स जो कि हम प्रैक्टिकल में स्टडी करते हैं। तो पहला तो अमरेंथस विरिडस है जिसे चौलाई कहते हैं, और यहाँ पर आप इसका हैबिट देख रहे हैं, वाइल्ड में ग्रो करता है, कल्टीवेट भी कर लेते हैं, अगर बहुत लोग खेती वेती करते हैं इसकी तो कल्टीवेट भी कर लेते हैं। और रूट इसकी ब्रांच टैप रूट सिस्टम होता है, स्टेम एरियल होता है, इरेक्ट होता है, हर्बेशियस होता है। और इस एंगुलर होता है, अगर आप इसका टीएस करेंगे तो आपको इसमें जो लाइन है वो सर्कुलर नहीं मिलेगी और आपको इसमें एंगल्स मिलेंगे। ब्रांच्ड होता है, ग्रीन होता है, स्ट्राइप्ड होता है, फिगर में हम दिखा चुके हैं पहले, स्ट्राइप उसमें बनी थी, और हेरी होता है। लीव्स अल्टरनेट होती हैं, सिंपल होती हैं, पीटियोलेट होती हैं, एक्स स्टिपुलेट, स्टिप्यूल तो होता ही नहीं है इसमें, ओवेट, इंटायर, रिपेंड, रिपेंड का मतलब ये शेप यहाँ से आता है, ये थोड़ा सा एक्यूट होता है और उसके बाद ये ओवल हो जाता है, हेरी और ग्लैबरस, यूनिकॉस्टेट, रेटिकुलेट, वेनेशन, ये सारी चीज़ें इसमें भली भांति इन लीव्स में आपको दिखाई पड़ रही हैं, और कोई दिक्कत इसमें परेशानी नहीं होगी, जो भी चीज़ें लिखी हैं सब चीज़ यहाँ पर विजिबल है। इन्फ्लोरेसेंस एक्सिलरी और टर्मिनल स्पाइक होता है, अब यहाँ पर ये स्पाइक मतलब यहाँ से यहाँ तक फ्लावर बनते चले जाते हैं, पुराने नीचे बनेंगे, यंग ऊपर बनेंगे, और ये एक रेसीम टाइप का ग्रो करता चला जाता है, उसी को हम कहते हैं स्पाइक। हालांकि अगर हम सिर्फ 2 फ्लावर को कंसिडर करें तो वहाँ पे कंडीशन साइमोस टाइप की होती है, लेकिन ये अनलिमिटेड ग्रो करता है इसलिए ये स्पाइक कहलाता है। फ्लावर ब्रैक्टिएट होते हैं, सेसाइल होते हैं,
इनकम्प्लीट होते हैं, यूनिसेक्सुअल होते हैं, एक्टिनोमॉर्फिक होते हैं, हाइपोगाइनस होते हैं, स्मॉल होते हैं, ग्रीन होते हैं। इसमें कुछ प्रिमिटिव हैं, कुछ एडवांस करेक्टर हैं, तो दोनों ही आपको दिख जा रहे हैं। अब कौन इसमें बता पाएगा कौन से प्रिमिटिव हैं और कौन से एडवांस हैं, तो ये आप अभी नोट करिए। और जब मैं अभी लेक्चर के बाद पूछूंगा कि इसमें से कौन से प्रिमिटिव थे और कौन से एडवांस करेक्टर आपने देखे। अब क्योंकि प्लांट यूनिसेक्सुअल होता है तो इसमें मेल और फीमेल फ्लावर अलग अलग हमें मिलते हैं। इनफ्लोरेसेंस एक होता है वो अलग बात है, लेकिन जो फ्लावर्स हैं वो अलग अलग मेल अलग होंगे और फीमेल अलग होंगे। जैसे आप यहाँ फिगर में देख रहे हैं कि ये वाला पार्ट जो है ये फीमेल फ्लावर का है और ये पार्ट ये मेल फ्लावर का है। तो दोनों में बात वही है कि पेरियन तो होगा ही, पेरियन जो कि टेपल्स का बना हुआ है वो वहाँ रहता है, और बाकी जो स्ट्रक्चर हैं वो इतने ज़्यादा सिग्निफिकेंट नहीं होते। तो अगर हम देखें कि इनके जो सेक्स ऑर्गन्स हैं वही अपने आप में एक फ्लावर को रिप्रेजेंट करते हैं जो कि इनक्लोज होते हैं पेरियन से। तो सबसे बड़ी बात तो यही है कि पेरियन के बारे में हमें जानना है। तो पेरियन क्या है, टेपल्स 3 हैं, डिस्टिंक्ट हैं, ये दिख रहे हैं आपको, ये जो ग्रीन कलर के आपको दिख रहे हैं ये 3, दीज आर 3 पेटल्स टेपल्स। ओवेट होते हैं, अगर इनको हम तोड़ के देखेंगे तो इसका शेप जो है वो कुछ कुछ ऐसा लगेगा, हम दिखाई पड़ेगा। एक्यूट, इसका अपेक्स एक्यूट है जैसा मैंने बनाया हुआ है। ये कील्ड होते हैं, कील्ड का मतलब कि इसमें हल्की सी ये थिकनिंग सी पाई जाती है ऐसे, ये जो है इसको बोलते हैं कील। ग्रीन कलर के होते हैं, वेलवेट एस्टिवेशन होता है क्योंकि नीचे से जुड़े हुए होते हैं, और इन्फीरियर होते हैं तो ओवरी सुपीरियर है तो इनकी पोजिशन इन्फीरियर होगी। अब हम बात करते हैं एंडोशियम की, जो कि मेल पार्ट है जो ये बना हुआ है यहाँ पर। अब इस स्टेमेन 3 हैं, फ्री होते हैं, एंटी फिलस होते हैं, एंटी फिलस का मतलब जो टेपल्स बने होते हैं उनके जस्ट अपोजिट होते हैं। एक डायग्राम में अभी दिखाया था कि ये मान लीजिए ये टेपल है तो बिल्कुल इसके सामने ही आपको ये इसकी लोब दिख जाएगी। डाइथिकस होते हैं, बेसी फिक्स्ड होते हैं और इंट्रोज होते हैं। अब क्योंकि ये मेल फ्लावर की बात है तो गायनोशियम जो है वो प्रेजेंट तो हो सकता है लेकिन रूडिमेंट्री होता है, फंक्शनलेस होता है, तो सिर्फ एक सेक्स इसमें एक्टिव होता है, दैट इज़ वाई दे आर कॉल्ड मेल फ्लावर्स। फीमेल फ्लावर में थोड़ा सा चेंज होता है, यहाँ पे नंबर ऑफ टेपल जो है वो एक कम हो जाते हैं या दो रहते हैं, तो 2 टेपल्स हो गए। ओवेट कंडीशन और ग्रीन इन कलर होते हैं, इन्फीरियर होते हैं, वेलवेट एस्टिवेशन होता है जैसे कि मेल में था। एंड्रोशियम इसमें एबसेंट होता है, रूडिमेंट्री भी नहीं मिलता। गायनोशियम का जो करेक्टरिस्टिक है उसमें बाई कार्पिलरी है, सिनकार्पस, ओवरी सुपीरियर, ये तीनों चीज़ें हम बहुत सुनते हैं और इसी लाइन में ही चलते हैं, बाई कार्पिलरी, सिनकार्पस, सुपीरियर, ओवरी। खास बात क्या, यूनिलोकुलर है, बेसल प्लेसेंटेशन है, ये इंपॉर्टेंट है। ओव्यूल 1 है जो कि एडवांस करेक्टर है, बेसल प्लेसेंटेशन एडवांस करेक्टर है, यूनिलोकुलर कंडीशन एडवांस करेक्टर है। स्टाइल 3 होते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो कंडीशन है वो ऐसी थी जो आपने शुरू में एक फिगर देखा था उसमें यहाँ पर 3 हमें दिख रहे थे, तो ये स्टाइल 3 होते हैं। परसिस्टेंट होते हैं, स्टिग्मा कैपिटेट होती है और हेयरी होती है। तो स्टिग्मा की बात करें तो ये तो कैप लाइक हो जाएगी और उसके बाद इसमें ये हेयर्स हमें दिखाई पड़ते हैं। तो ये है फीमेल फ्लावर के बारे में बात। फ्रूट इनडहिसेंट यूट्रिकल होता है जो आप यहाँ पर देख रहे हैं, इसमें कोई भी डहिसेंस के लिए कोई पर्टिकुलर मार्क नहीं बना हुआ है, ना तो कोई वेल्व है, ना तो कोई एक कोई स्लिट है जिससे ये डहिस हो, तो इनडहिसेंट होता है। जैसे कि शाइजोकार्पिक में मैंने बताया था कि शाइजोकार्पिक वो होते हैं जो थोड़े आधे डहिसेंट होते हैं, थोड़ा पोर्शन डहिसेंस होता है उसमें, बाकी नहीं होता। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर कुछ भी नहीं होता। तो जैसे हम पढ़ते हैं लोअर बॉटनी में क्लिस्टोकार्पस कंडीशन, तो लगभग वैसे ही होती है, इंडहिसेंट फ्रूट्स होते हैं उनको कहते हैं इंडहिसेंट अट्रिकल्स। और ये आप देख रहे हैं परसिस्टेंट, इसमें हमें जो टेपल्स हैं वो दिखते हैं, चाहे इसकी बात करें इसकी बात करें, तो ये टेपल्स जो हैं हमें परसिस्टेंट इसमें दिख जाते हैं। तो यहाँ देखेंगे कैसे हम ड्रॉ करते हैं मेल और फीमेल फ्लावर का फ्लोरल डायग्राम। तो जैसे ये सर्किल मैंने पहले से बना रखे हैं, अब आप देखें कि हमें क्या क्या बनाना होता है। तो पहले तो यही है कि हमें इसको दिखाना है कि ये एक्टिनोमॉर्फिक कंडीशन है दोनों ही केसेस में। तो ये साइन एक्टिनोमॉर्फिक का हो गया, ये कंप्लीट हो गया।
अब पहला केस हम मेल फिलार का लेते हैं, जहां पर हम देख रहे हैं कि पेरियंट कितने हैं, तीन, मतलब जो टेपल हैं वो तीन हैं और ए भी थ्री, उनके अपोजिट होते हैं। तो हम इसको बनाएंगे कि एक तो हम एक ये कंडीशन बनाएंगे, एक हो गया, दो, गड़बड़ा गया, तो ये तीन हो गए और इस केस में दो ही रहते हैं। तो इसमें जब हम बनाएंगे तो हम ऐसे बना सकते हैं, दो बन गए। थोड़ा मतलब इतना हाथ मेरा सेट नहीं है, नहीं तो ठीक बनता ही है। तो आप समझ लीजिए कि बनाना होता कैसे, मैं ये चाह रहा हूँ। तो यहाँ पर हमने ये तीन जो टेपल थे वो बना दिए। अब हमें क्या बनाने हैं, ए थ्री बनाने हैं। तो ए थ्री में कैसा था, डाइथिकस था और बिल्कुल अपोजिट थे, तो यहाँ पर हम ए थ्री बना देंगे। तो ये डाइथिकस बन गए और जी जीरो है, तो यहाँ कुछ नहीं होगा। ये बात हो गई मेल फ्लावर की। अब अगर हम कंडीशन दिखाते ब्रैक्ट ब्रैक्टिएट, तो ये यहाँ ब्रैक्ट बनाते। अगर हम दिखाते ब्रैक्टियोलेट भी है, तो यहाँ पर हम ब्रैक्टियोल बनाते। तो यहाँ पर जैसा आपको फॉर्मूला ये दिख रहा है उसके हिसाब से आप उसको बना सकते हैं। तो जो चीज़ें नहीं है वो यहाँ ना बनाइए, या अगर जो यहाँ बनाइए तो फिर यहाँ पे लिख दीजिए। अब हम देखते हैं कि फीमेल फ्लावर में तो एक्टिनोमॉर्फिक कंडीशन तो हो गई, बाकी में दो पेटल बन गए, एक ये बन गया, एक ये बन गया, बहुत अच्छा नहीं बना लेकिन बन गया। और फिर ए ज़ीरो है, तो यहाँ पर कुछ नहीं होना है, दोनों के अपोजिट में कुछ भी नहीं बनना है। जी टू और सुपीरियर है, तो जी टू का मतलब हल्का सा जो है वो सिनकार्पस ओवरी होती है। तो एक ये हल्की सी नोच आती है और एक ये हल्की सी नोच आती है, बेसल प्रेजेंटेशन होता है। तो यहीं पर ही ओव्यूल बन गया, ये ओव्यूल हो गया और ये लोक्यूल हो गया, यूनिलोकुलर सिंगल ओव्यूल। और ये कंडीशन हो गई, अगर ब्रैक्ट होता तो हम इसमें ब्रैक्ट यहाँ बना देते, ब्रैक्टियोल होते तो हम यहाँ पर ब्रैक्टियोल बना देते। नहीं लिखा है तो नहीं बनाने की ज़रूरत है, तो एकदम इससे मैच होता हुआ फिगर बना सकते हैं। तो ये सिंपल सी चीज़ होती है, इसलिए मैं बोलता हूँ कि फ्लोरल फार्मूला देखिए, तो आप उसकी कोशिश करा करिए कि हम उसमें उसका डायग्राम बना लें, और डायग्राम देखिए तो उसका हम फार्मूला लिख लें। ये आदत पड़ जाएगी तो काम ये बड़ा आसान सा हो जाएगा। तो अब देखते हैं आगे इसमें क्या हमें पढ़ना है। अब इस प्लांट के जो यूजेस हैं, अमरंथस विरिडस चौलाई जिसको कहते हैं, तो ये ट्रेडिशनल मेडिसिन की तरह भी इस्तेमाल होती है, और बुखार में, दर्द में, अस्थमा में, डायबिटीज़ में, और ज़्यादातर डिसेंट्री की केसेस में, यूरिनरी डिसऑर्डर, लीवर डिसऑर्डर, आई डिसऑर्डर और वेनरल डिजीजेस, सारे के सारे ये काफ़ी बीमारियों में इसका इस्तेमाल किया जाता है। द प्लांट ऑल्सो पॉजेज एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी, और एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी भी होती है, तो कोई भी इन्फेक्शन जो बैक्टीरियल फंगल होता है उसमें यह असरदार साबित होती है। दूसरा प्लांट जो बहुत इंपॉर्टेंट इसका है, जिसको चिरचिटा या लटजीरा कहते हैं, ये इसका फिगर आप देख रहे हैं, एक लट बनी हुई है और ये छोटे छोटे फ्रूट्स हैं। तो जैसे जीरा होता है, जो हम लोग सौंफ और जीरे की तरह चीज़ें होती हैं, वो छोटे छोटे लगता है ये लगे हुए हैं, तो एक लट हो गई और ये जीरा हो गया, इसलिए इसको कहते हैं लटजीरा। तो इसकी बात कर लेते हैं, ये भी वाइल्ड प्लांट है, प्रैक्टिकल में मिल भी जाता है करने के लिए, क्योंकि ये लगभग हर सीज़न में आपको मिल जाता है। तो जैसे कि अमरंथस है वो बरसात में मिलेगा, लेकिन ये आपको दूसरे सीज़न में भी मिल जाता है, जाड़ों में भी आपको मिल जाएगा। वाइल्ड पेरेनियल हर्ब है, तो इसी वजह से आपको ये मिल भी जाता है अलग अलग मौसम में। 30 से 90 सेंटीमीटर हाइट होती है इसकी। रूट इसकी मंच मच ब्रांच और टैप रूट सिस्टम होता है। हर्बेशियस अबव, ऊपर से हर्बेशियस, अब पेरेनियल होता है, इस वजह से नीचे से वुडी भी हो जाता है।
अगर 1 साल का होगा तो पूरा ग्रीन होगा, लेकिन 1-2 साल पुराना हो जाएगा तो वुडी नीचे मिल जाएगा। एरियल कंडीशन होती है, इरेक्ट होता है, क्वाड्रेंगुलर, इसकी भी आउटलाइन इस तरह से राउंडेड नहीं होती और लगभग ऐसी सी होती है। रफ ब्रांच, सॉलिड, हेरी और ग्रीन, तो ऑलमोस्ट वही करेक्टर हैं जो कि हमें मिलते हैं। लीव्स अपोजिट होती हैं, सिंपल होती हैं, पेटियोलेट, एक्सिस्टिपुलेट, ऑबोवेट, रिपेंड, एक्यूमिनेट, बोथ द सर्फेसेस हेयरी, दोनों सर्फेस पे हेयर्स पाए जाते हैं, यूनिकॉस्टेड रेटिकुलेट वेनेशन। तो इसको आप देख लीजिए, यहाँ पर जैसे कि रिपेंड था तो यहाँ पर ये एक्यूट जा रहा है जैसे वहाँ पर भी था, और उसके बाद शेप इसका बदलता है। अपोजिट कंडीशन आपको ये मिली रही है एक दूसरे के सामने। सिंपल लीफ दिख रही है, कोई इंसिजन नहीं है, पेटियोल पेटियोल इसमें मिल जाता है छोटा सा, यहाँ पर ये पेटियोल आप देख सकते हैं नीचे वाली लीफ का। एक्सस्टिपुलेट, स्टिप्यूल होता नहीं, फैमिली का करेक्टर। ऑबोवेट शेप जो है वो लगभग ओवल सा होता है, लेकिन पूरा ओवल नहीं कह सकते, तो ऑबोवेट होता है। रिपेंड का मैंने बता ही दिया कि नीचे से ये एकदम से ऐसे हो जाते हैं। एक्यूमिनेट है, ऊपर की तरफ आप देखिए, इसका जो ये टिप है ये एक्यूट है। बोथ दी सर्फेसेज हेयरी, दोनों सर्फेस पे हेयर मिलेंगे, चाहे इधर देखिए, चाहे अब एक्सेल देखिए, चाहे आप एड एक्सेल देखिए। तो ये लीफ की बात हो गई। इन्फ्लोरेसेंस, इसमें स्पाइक होता है, फ्लावर्स अरेंज अलॉन्ग दी प्यूबिसेंट एक्सेस दैट बिकम रिजिड एंड मच इलांगेटेड ड्यूरिंग फ्रूटिंग एज मच एज 60 सेंटीमीटर। तो ये बड़ी लंबी लंबी हो जाती हैं, प्यूबिसेंट एक्सेस होती है, हेयरी एक्सेस होती है, और काफ़ी रिजिड भी हो जाती है, इलांगेट करती है, और उसके ऊपर बहुत से फ्लावर छोटे छोटे अरेंज हो जाते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर ये कंडीशन देख रहे हैं। यहाँ पर आप देखिए कि पूरे छोटे छोटे फ्लावर इस पे अरेंज है। तो इन्फ्लोरेसेंस जो है बेसिकली स्पाइक हो गया। बाकी अभी बारी बारी से ये चीज़ें आएंगी। तो ये तो आपने यार देख लिया कि इन्फ्लोरेसेंस ऐसा है, दूर से देखने में ये लगेगा, इसको और मैग्नीफाई करेंगे तो ऐसा दिखेगा, उसके बाद इसको और मैग्नीफाई हम करते हैं तो इस तरह से दिखेगा ये जीरे नुमा, और फिर इनका ब्रैक्ट हम देखें तो इस तरह का ब्रैक्ट होता है। साथ ही साथ गैनोशियम ये यहाँ दिख रहा है, ये एंडोशियम दिख रहा है, ये कंप्लीट फ्लावर का बहुत ज़्यादा मैग्नीफाई व्यू दिख रहा है। तो ये इतने काफ़ी अच्छी ये फिगर है, जहाँ से भी मैंने ली है उन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया कि ये आपको इतना बेहतरीन दिख रहा है। अदरवाइज़ क्या होता है कि इस प्लांट को स्टडी करना, इनके फ्लोरल पार्ट को स्टडी करना बहुत आसान नहीं होता, क्योंकि ये फ्लोरल पार्ट बहुत छोटे होते हैं। तो ये थोड़ा याददाश्त हमारी रहनी चाहिए कि प्रैक्टिकल में मिलता है, हो सकता है कि हम इसको उस वक्त डाइसेक्ट ना कर पाएँ, तब भी हमें पता होना चाहिए कि इनमें नंबर क्या है, किस तरह का अरेंजमेंट है, जिससे कि जो कॉपी है वो तो हमारी सही है, और डिसेक्शन अच्छा हो जाता है तो हो जाता है। अब कुछ बच्चों का बड़ा अच्छा होता है, कुछ का नहीं होता, तो हमें कम से कम करेक्टर को तो जानना बहुत ही ज़रूरी काम है। तो वो हमेशा जानिए कि किस तरह का दिखता है ये। अगर ये फ्रेम आपके दिमाग में बना रहेगा तो जब भी आपको ये मौका मिलेगा और ये प्लांट के बारे में लिखना है तो वो चीज़ें आप अपने आप से ही लिखना शुरू कर देते हैं। फ्लावर की बात करें, ब्रैक्टिएट होते हैं, ब्रैक्ट परसिस्टेंट हैं, ये भी पहले प्लांट में भी परसिस्टेंट था, यहाँ भी परसिस्टेंट है। एक्यूमिनेट एंडिंग इन स्पाइन, स्पाइन में ख़त्म होते हैं। ब्रैक्टियोलेट भी प्रेजेंट है, सेसाइल होते हैं, कंप्लीट हर्माफ्रोडाइट, एक्टिनोमॉर्फिक, हाइपोगाइनस, स्मॉल ग्रीन, कोई भी टर्म ऐसा नहीं है जो आपको इसमें ना आता हो, क्योंकि ये कई बार डिस्कस हो चुके हैं। तो ये होल सोल जो फ्लावर के करेक्टर हैं वो यहाँ पर दिख रहे हैं। पेरियंथ, इसमें टपल्स 5 होते हैं जो आप यहाँ पर देख रहे हैं, 1, 2, 3, 4 एंड 5, ये टपल्स हो गए। पॉलीफिलस होते हैं, सब अलग अलग होते हैं, जुड़े हुए नहीं होते। ओवेट, ओवेट का मतलब है ये टोटल, अगर इनका हम शेप देखें तो ये इस तरह से आपके बनते हैं, तो ये ओवेट और ऑबोवेट कंडीशन कहलाती है। और जब ये एक साथ मिल जाते हैं तो ओवल स्ट्रक्चर देते हैं। परसिस्टेंट हैं, ग्रीन हैं, ग्लैबरस हैं, थोड़े से हेयर्स पे पाए जाते हैं, ट्विस्टेड कंडीशन दिख रही है, जैसे लगता है कि इसको थोड़ा ट्विस्ट कर दिया गया है, क्योंकि फ्री हैं तो कोई ना कोई एस्टिवेशन होगा ही, तो यहाँ पे ट्विस्टेड है। और इन्फीरियर है, क्योंकि जो ओवरी है वो सुपीरियर है, तो पेरियंथ या टेपल इसके इन्फीरियर होंगे। बाकी ये पार्ट आपको इसका जो सेक्स ऑर्गन से वो नज़र आते हैं। 5 फर्टाइल स्टेमेंस, ये एंड्रूशियम की बात कर रहे हैं। 5 फर्टाइल स्टेमेंस अल्टरनेटिंग विद 5 स्टराइल एंड फेब्रिकेटेड स्केल लाइक स्टेमिनोड। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसमें होते तो ओवरऑल 10 हैं। अब एक फर्टाइल मिलेगा, उसके बाद एक स्टराइल मिलेगा, फिर एक फर्टाइल मिलेगा, फिर स्टराइल मिलेगा, तो इस तरह से 5 तो फर्टाइल हो गए और 5 इसमें
स्केल लाइक हो जाते हैं, फिब्रिकेट हो जाते हैं, बहुत पतले पतले हो जाते हैं और उनको हम कहते हैं स्टेमिनोड। तो यहाँ पे वो टोटल पांच हमें तो वो दिख रहे हैं जो कि फर्टाइल है, और बाकी ये थोड़े रिड्यूस रिड्यूस टाइप के जो आधे आधे बने दिख रहे हैं ये क्या है, ये स्टेमिनोड है। तो ओवरऑल 10 हो गए। फर्टाइल स्टेमिन जो है वो एंटीफिलस होते हैं, एंटीफिलस का मतलब अपोजिट टू जो टेपल्स हैं उनके होंगे, तो टेपल्स के बिल्कुल सामने मिल जाते हैं उसको कहते हैं एंटीफिलस। एंथस डाइथिकस होते हैं, बेसिफिक्स होते हैं और इंट्रोज होते हैं। ये बात है एंडोशियम की, और यहाँ पर ये बड़ा खूबसूरत एंडोशियम आपको दिखाई पड़ रहा है। गाइनोशियम, इसमें भी बड़ा अच्छा ये फिगर है, जिन्होंने भी काम किया वो तारीफ के लायक काम किया है। बाइकार्पलरी सिनकार्पस ओवरी सुपीरियर यूनिलॉकुलर वन ओव्यूल बेसल प्लेसेंटेशन स्टाइल फिलीफॉर्म स्टिग्मा कैपिटेट। ये फिलीफॉर्म का मतलब महीन सी स्टाइल होती है, और ये कैपिटेट स्टिग्मा आपको यहाँ पर दिख रहा है, ये स्टिग्मा हो गया और ये स्टाइल हो गई, और यहाँ पर ये पोर्शन जो कि ओवरी वाला है जिसमें यूनिलॉकुलर कंडीशन है, सुपीरियर है और सिंगल ओव्यूल है, बेसल प्लेसेंटेशन है, ये हो गया गाइनोशियम का अकाउंट। फ्रूट और सीड किस तरह के होते हैं, तो फ्रूट सीड देख सकते हैं आप, ये वही जीरे की तरह लगते हैं छोटे छोटे। इनडहिसेंट अकीन इनक्लोज्ड विद इन परसिस्टेंट पेरियंथ। अकीन वो होते हैं जिनको आप अलग नहीं कर पाते हैं, क्योंकि इसके जो पेरियंथ हैं वो बहुत ज़्यादा इसके साथ चिपक जाते हैं और वो परसिस्टेंट रहते हैं। तो इस तरह के जो फ्रूट्स हैं उनको अकीन कहते हैं। आप लोग और देखिएगा, इसको पढ़िएगा कि अकीन जो फ्रूट होते हैं उनके कौन से दूसरे एग्जाम्पल्स और हैं। तो अगर कोई आपको बड़ा फ्रूट दिख गया तो उसके ज़रिए आप इसको अच्छे से पहचान सकते हैं। तो थोड़ा सा ये आपका होमवर्क है। सीड एंडोस्पर्मिक होते हैं, तो ये यहाँ पर अलग हो गया अगर हम पहले वाले के प्लांट के मुकाबले में बात करें अमरेंथस के। लाइन ड्राइंग इसकी देखें जो हमें बनानी होती है प्रैक्टिकल में। तो यहाँ पर आप ये स्टेमेन और स्टेमिनोड जैसे मैंने बताया था, तो ये दिख रहे हैं स्टेमिनोड छोटे छोटे जो आधे आधे बने, ये पूरे स्टेमेन बन गए, तो ये 10 हो गए। फ्लावर केलस देखें, ये बेसल प्लेसेंटेशन बिल्कुल बेस से जुड़कर ओव्यूल बन रहा है, तो इसको कहते हैं बेसल प्लेसेंटेशन, और सिंगल है, यूनिलॉकुलर कंडीशन दिख रही है आपको, और यहाँ पर ये स्टिग्मा दिख रही है, ये स्टाइल दिख रही है। तो ये कंडीशन हम फ्लावर की एलिस करते हैं तो हमें फ्लावर पूरा अच्छा सा दिख जाता है। एक फ्लावर की बात करें तो ये ब्रैक्टियोल छोटे छोटे जो पतले वाले हैं ब्रैक्टियोल हैं, और ये बड़े वाले ब्रैक्ट हैं, तो दोनों यहाँ पर हमें दिखते हैं। तो ब्रैक्टिएट भी होता है और ब्रैक्टियोलेट भी होता है। प्लांट का जो हैबिट है वो इस तरह का दिखता है, आपको अपोजिट लीफ दिख रही हैं, थोड़ी सी वेवी उनकी मार्जिन्स हैं, और ये इन्फ्लोरेसेंस आपको स्पाइक दिख रहा है जो कि काफ़ी इलॉन्गेटेड होता है, 60 सेंटीमीटर तक जा सकता है। फ्लोरल डायग्राम अभी फिर से देखेंगे, यहाँ पर भी देख सकते हैं कि तो कंडीशन एक्टिनोमॉर्फिक की हो गई, और फिर यहाँ पर ट्विस्टेड एस्टिवेशन है, तो ये बाहर ये अंदर, ये बाहर ये अंदर, ये बाहर ये अंदर, ये बाहर, और एक तो बाहर होता ही है इसमें कम्प्लीटली, और एक पूरा ये अंदर हो गया, तो इसको ही कहते हैं ट्विस्टेड। ये कम्प्लीटली इन हो गया, ये कम्प्लीटली आउट हो गया, बाकी सब एक मार्जिन बाहर एक मार्जिन अंदर है, और ये इसका ब्रैक दिख रहा है, ये ब्रैक्टियोल दिख रहे हैं। अब इसका फॉर्मूला देखें तो ब्रैक तो दिख ही रहे हैं, साथ साथ जब ब्रैक्टियोल दिखेंगे तो हमें इसमें ऐड करना पड़ेगा ब्रैक्टियोलेट। एक्टिनोमॉर्फिक है, हर्मोफ्रोडाइट है, P5 है, A5+5 है, 5 फर्टाइल 5 स्टराइल, G जो है वो बाइलोकुलर कंडीशन अगर है तो 2 दिखेगा, यूनिलोकुलर है तो यहाँ 1 होता, और सुपीरियर ओवरी है तो ये इसका यहाँ पर ये 1 होना चाहिए एक्चुअली, तो इसका ये करेक्शन कर लीजिए। सिंगल है, यूनिलोकुलर कंडीशन और सुपीरियर ओवरी ये नज़र आ गई। तो ये तो ब्रैक्टियोल हो गए, ये ब्रैक्ट हो गया, ये टपल्स हो गए, ये ब्रैक्टियोलेट ब्रैक्टियोल हो गए, और ये ब्रैक्ट है, ये टपल्स हैं, और यहाँ पर ये 5 फर्टाइल और 5 स्टराइल वाले एंडोशियम है, और ये यहाँ पर गाइनोशियम है। यूजेस, अब इसमें भी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज होती हैं, कोई प्लांट ऐसा नहीं जिसमें कोई मेडिसिनल प्रॉपर्टी ना हो। ये खांसी में इस्तेमाल होता है, ब्रोंकाइटिस में इस्तेमाल होता है, रिमेटिज में होता है, मलेरियल फीवर में हो जाता है, डिसेंट्री में हो जाता है, अस्थमा में, हाइपरटेंशन, डायबिटीज़, और इंडियन फोकलोर में ये बड़ा इस्तेमाल होता है, जो ट्राइबल्स हैं वो बहुत इस्तेमाल करते हैं। प्रेजेंट स्टडी डिजिग्नेट टू इवेल्युएट एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी भी इसमें मिली है,
जो आजकल की इसमें खोज हुई है एक्वस एक्सट्रैक्ट में। और यहाँ पर ये बात आती है, जो रेफरेंसेस हैं जिनकी मदद से ये पूरा प्रेजेंटेशन बनता है आपके लिए, तो ये वो साइट्स हैं बहुत इम्पोर्टेंट जहाँ पर ये इन्फॉर्मेशन दी हुई है, और भी चीज़ें इसमें आपको मिल जाएंगी जो उतनी ज़रूरी फ़िलहाल आपके लेवल में अभी तक नहीं है, लेकिन आगे जिसको इंटरेस्ट हो इस पर्टिकुलर प्लांट में वो इन साइट्स को देख सकता है, स्टडी कर सकता है। और जितना नॉलेज हम पा सकते हैं उतना पाना चाहिए। तो ये वो साइट्स हैं जो कि आपको बहुत हेल्पफुल साबित हो सकती हैं, क्योंकि अपने पास एक टाइम लिमिट होती है, लेकिन यहाँ पर आपके पास कोई टाइम लिमिट नहीं है। जब भी आपके पास वक्त हो इन साइट्स को खोलिए और इनको स्टडी करिए, तो अपने नोट्स हैं वो अच्छे बना सकते हैं, जो मैं बता रहा हूँ उससे और बेहतर हो सकते हैं। तो थोड़ा सा इनोवेशन और थोड़ी सी सर्च अगर आप करेंगे तो आपके जो नोट्स हैं वो काफ़ी अच्छे आपको मिलने लगेंगे। तो इसी के साथ आज का ये अमरंदेसी फैमिली ख़त्म हुई। अब इसमें जो मैंने कहा था कि एडवांस और जो प्रिमिटिव करेक्टर बताए थे उसमें से आपको बताने हैं कि कौन से एडवांस कौन से प्रिमिटिव हैं। तो अब जो जवाब देने का वक्त है वो आपका है, तो जिन बच्चों ने भी लिखा है वो मुझे बताना शुरू कर सकते हैं।